हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। एक बार फिर आप सभी का आपकी अपनी खुशबू इंदौरी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। इस समय मैं हूँ भोपाल रेलवे स्टेशन पर और बस अभी थोड़ी देर पहले ही आई हूँ। मेरी ट्रेन का समय है अभी, तो हम लोग थोड़ी देर यहाँ रुकेंगे, वेट करेंगे और खाना पीना खाएँगे। उसके बाद फिर ट्रेन है मेरी, तो हम लोग जाएंगे लखनऊ। अरे आज का ही सफर रहेगा, मतलब एक दिन में ही पहुंच जाएंगे। नहीं, कल सुबह पहुंचेंगे। अच्छा। आपको क्या पता, कल सुबह पहुंचेंगे। फिर मिलते हैं दोस्तों, ठीक है। फ्रेंड्स, मेरी ट्रेन को आने में अभी थोड़ा समय है, तो हम लोग ट्रेन का वेट करेंगे थोड़ी देर। पहले से ही वो लेट थी, तो थोड़ी और लेट हो गई है। तो हमने इस तरीके से एक चादर बिछा लिया है और सारा सामान लेके लाव लश्कर के साथ बैठ गए हैं और खा रहे हैं खाना। खाने में हम लोगों ने होटल से मटर पनीर की सब्ज़ी, दाल और रोटी मंगवाई है और अचार भी। तो हम लोग खाना खा रहे हैं दोस्तों। इस तरीके से खाना खाने का कुछ अलग ही आनंद होता है, कुछ अलग ही अनुभूति होती है। मेरे व्यूअर्स ने इस तरीके से कभी खाया है तो प्लीज़ बताएं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि स्टेशन पे इस तरीके से बैठ के खाना खाया हो और ट्रेन का वेट किया हो। ये भी अलग अनुभव होते हैं, इनके भी कुछ अलग मज़े होते हैं। तो मैं भी वही चीज़ें जो है वो एंजॉय कर रही हूँ। मैं और मेरे हस्बैंड आराम से खाना खा रहे हैं, लंच खा चुके हैं। वो इधर उधर घूम रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, खुश हो रहे हैं और ज़िद भी कर रहे हैं, मस्ती मजाक भी कर रहे हैं, सभी चीज़ें कर रहे हैं। उन्हें बहुत अच्छा लग रहा है बाबा के घर जाने की, कुछ ज़्यादा ही एक्साइटमेंट उनको हो रही है। जितने ज़्यादा लक्ष्य खुश हैं अपने बाबा के घर जाने के लिए, उतने ही हम दोनों भी बहुत खुश हैं। अपने परिवार के साथ दिवाली सेलिब्रेट करेंगे, दिवाली मनाएंगे, बहुत अच्छा लगेगा। फ़िलहाल तो अभी हम लोग ट्रेन का वेट कर रहे हैं, पहले ट्रेन आ जाए फिर हम अपने घर पहुंचेंगे। और ये थोड़ा सा समय बच गया मेरे पास, क्योंकि ट्रेन आने में अभी समय है। तो मैंने कहा चलो नेल पॉलिश लगा लेते हैं। घर से निकलते हुए जल्दी जल्दी में आपाधापी में मैं नेल पॉलिश लगाना भूल ही गई। मेरे हस्बैंड अपना मोबाइल चलाने में बिजी है, तब तक मैंने कहा चलो मैं अपना थोड़ा श्रृंगार कर लूँ। इस समय खाना पीना तो हो ही गया है और मैं एक कप चाय ले रही हूँ। खाना पीना हुए अभी 1 घंटा हो गया है, तो मेरा मन कर रहा था कि चाय ले लेते हैं, तो मैं पी रही हूँ गर्मा गर्म मस्त चाय। और इसके बाद फिर मेरी ट्रेन का भी समय हो गया है, तो वो भी आने वाली है। तो हम लोग फिर ट्रेन में बैठेंगे और चुक चुक गाड़ी हमारी हमारे गंतव्य की ओर, हमारे ससुराल की ओर जाएगी दोस्तों। बहुत ही अच्छा और मज़ा आने वाला है मुझे। ये हमारी ट्रेन आ चुकी है, ट्रेन स्टेशन पर लग गई है, सारा सामान चढ़ा दिया गया है और अब मैं जा रही हूँ अपने अपार्टमेंट में बैठने के लिए, अपनी सीट पर बैठने के लिए। स्लीपर कोच है हमारी, तो आराम से सोते हुए जाएंगे हम लोग। यहाँ पर आप देख रहे होंगे हमारी ट्रेन चल दी है। आने में तो बहुत टाइम लगाया, पर जाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगाया है। और हम लोग ट्रेन पर जो है वो सवार हो चुके हैं अपने परिवार से मिलने के लिए, अपने घर जाने के लिए। और यहाँ पर मैं बैठी हूँ। अभी सोने का समय नहीं हुआ है, जब सोने का समय होगा तो हमारी स्लीपर सीट है, तो हम लोग आराम से लेटते हुए जाएंगे। खाना पीना हम लोगों ने रात में खाया नहीं था, क्योंकि जो खाना हम लोगों ने दोपहर में लिया था वो कुछ ज़्यादा ही हैवी हो गया था और अब तो बिल्कुल भी मन ही नहीं कर रहा है। वैसे तो मैं ट्रेन में हमेशा कुछ ना कुछ खाती हुई जाती रहती हूँ, ट्रेन में हो या बस में हो, लेकिन इस बार पता नहीं क्यों मन ही नहीं कर रहा था। पेट में कुछ अलग सा एहसास हो रहा था, अलग सा कुछ हो रहा था। तो मैंने कहा मैं तो कुछ खाने वाली हूँ नहीं। लक्ष्य ने भी नहीं खाया और उसके पापा ने भी नहीं खाया। हम तीनों लोग ऐसे ही भूखे प्यासे पहुंच गए। हालांकि दोपहर में खा लिया था। ये हम लोग लखनऊ पहुंच चुके हैं। अब मैं उतर रही हूँ। सुबह का समय है, करीब 6:30 पौने 7 बज रहे हैं। वैसे तो हम लोग 5:30 बजे ही आ जाते, पर ट्रेन थोड़ा लेट हो गई थी, वहाँ भी आने में लेट हो गई थी और पहुँचने में भी थोड़ा लेट कर दिया था। तो पौने 7 तो बज ही चुके थे। ये लखनऊ का रेलवे स्टेशन है, बहुत ही अच्छा और शानदार चारबाग रेलवे स्टेशन है, आप देख रहे होंगे। बहुत ही अच्छा बना हुआ है। साथ ही साथ मेरे जो भी व्यूवर्स जो लखनऊ से हैं और मुझे देख रहे हैं, वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। और ये अब हम लोग ऑटो बुक कर रहे हैं अपने घर जाने के लिए, क्योंकि पौने 7 बज रहे हैं, ऑलरेडी हम लोग लेट हो गए हैं। वैसे ट्रेन आने का समय सुबह 5:30 का था, लेकिन उसने 7 बजे हम लोगों को पहुँचाया, तो पहले से ही हम लोग लेट हो गए हैं। बस अब घर जाने के लिए ऑटो बुक कर रहे हैं और घर जाएंगे, सभी से मिलेंगे, पापा से, अपनी देवरानी से, देवर से, बच्चों से, सबसे मिलेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट हम लोगों को हो रही है।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। समय सुबह के 9 बज रहे हैं और मैं पहुंच चुकी हूँ अपनी ससुराल। सुबह 7 बजे ही आ गई थी, तो बस आके नहाया धोया और ये मेरा रूम है। रूम में थोड़ा सामान रखा हुआ है, मेरी पूजा पाठ की दुकान है, तो वो सारा सामान रूम में ही रखा हुआ है। अब मैं रहती नहीं हूँ तो जगह है तो रख देते हैं। यहाँ पर भी रखा हुआ है ये सारा सामान, कपड़े वगैरह। मेरे हस्बैंड ने भी कपड़े टांग दिए अपने। ये सब मेरे बैग वगैरह खोल के रखे हुए हैं। नहा धो लिए हैं। अब मेरी देवरानी मस्त नाश्ता बना रही है, तो नाश्ता करेंगे और फिर मिलते हैं आपसे, दिखाते हैं आपको अपना घर और अपनी देवरानी से मिलवाते हैं ना दोस्तों। चलिए। यहाँ पर मेरे हस्बैंड आते से ही सेविंग करने में लग गए हैं और लक्ष्मी ब्रश करके दूध और बिस्किट खा चुके हैं। मेरी देवरानी मेरे लिए नाश्ता बना रही है, मेरे लिए क्या सबके लिए ही बना रही है। और ये दोस्तों मेरा रूम है। आइए मैं आपको अपना रूम दिखाती हूँ। हालांकि रूम में दुकान का सारा सामान भरा हुआ है। अब मैं रहती नहीं हूँ तो सामान के लिए जगह भी चाहिए है, तो जो भी पूजा पाठ की हमारी दुकान है उससे संबंधित जो भी सामान है वो सारा भरा हुआ है मेरे रूम में। और ये मेरा प्यारा सा छोटा सा मंदिर है जिसे मेरी देवरानी ने एकदम प्रॉपर कर रखा है। मेरे दादी बाबा और मेरी सासू माँ की फ़ोटो लगी हुई है। मंदिर तो बहुत ही अच्छा कर रखा है मेरी देवरानी ने। हर जगह साफ़ सफाई वो करे रहती है, बहुत ही अच्छे से घर को रखती है। और इस समय हमारी नीति जो है अभी सो रही हैं, उनके जगने का समय नहीं हुआ है और लक्ष्मी उनके साथ खेलने में लग गए हैं। ये देवरानी का रूम है, सारा सामान इसमें भी रखा हुआ है। और इसके बाद ये किचन है। किचन में मेरी समीक्षा जो है वो नाश्ता बना रही हैं सुबह का। हमारे यहाँ मटर बनाई जाती। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं आप, मेरी देवरानी काम कर रही है और मैं आराम कर रही हूँ। बस अभी थोड़ी देर पहले आए हैं तो फिर नहा धो के सारी तैयारी हो गई है। अब हमारी समीक्षा जो है मटर बना रही हैं। लखनऊ की फेमस मटर होती है, मटर चाट। हाँ, मैंने तो कभी नहीं बनाई वहाँ पर, यहाँ पर बन रही है। तो नाश्ते में मटर चाट और जलेबी। समीक्षा हाय बोलो। थोड़ी कम बोलती है, थोड़ी शर्मीली है। मैं ज़्यादा बोलती हूँ ना इसलिए। चलिए मिलते हैं आपसे।